Now come to the point, beta. Math magic. Open your book. Good morning, students. Good morning, beta. Now you all. Good morning, ma'am. Yes, yes. Good morning. Good morning to all of you, beta. Yes. Now come to the point. Good morning, ma'am. Good morning. Today we will see the chapter 4, long and short of math magic. You all will open your book, beta. Math magic chapter number 4, page number 52. Page number 52. And I am going to mute you. Mute the beta. Good morning. अब बच्चों वाला बताइए. Now listen to me, students. Open your book, beta. Page number 52, Math Magic, chapter number 4. Page number 52. Ghibli and the grains. Today we will see it again. Open your book. Now I'm going to explain it. Aunt Ghibli has to reach the grains. Aunt Ghibli jo hai, wo has to reach the grains. She is looking for the shortest road. Can you tell her which is the shortest? You can see a problem here of road, related to road. And here is an aunt whose name is Ghibli. And she is going, she wants to reach to the grains. Okay? In which way she will go to reach there, that is short for her. तो आपको ये देखना है बेटा कि यहाँ जो ग्रेन है, मीन्स अनाज जो आंट को लेना है, तो वो किस रूट को चूज करेगी फॉर गोइंग देयर, वहां जाने के लिए. विच इज द शॉर्टेस्ट वे फॉर रीचिंग देयर, कौन सा रास्ता शॉर्ट है वहां पहुंचने के लिए. सो वी विल measure the all routes given in this picture. Okay, you all will measure it with the help of a scale. So road number a you will measure it in this zigzag way. Aap dekhiye beta, is tarike se hai road, route ka shape is tarike se hai. Fir now this is the way of route a. Okay, now you will measure it from here to दिया, यहां से यहां तक पहले आप इसको मेजर करेंगे. देन यू विल मेजर फ्रॉम दिस पोर्शन एंड देन यू विल मेजर दिस पोर्शन एंड एट लास्ट यू विल मेजर द दिस पोर्शन. ओके, एंड राइट द लेंथ ऑफ दिस एरिया. सपोज आई मेजर द लेंथ ऑफ दिस गिवन रूट इन दिस बुक. मैंने ये जो बुक में रूट दिया हुआ है बेटा, इसको स्केल से मैंने मेजर किया है. And I am going to write the length of this road. Okay, so you will write in your book also. आप भी इसको अपनी बुक में लिखोगे. Okay, write it. This area is 4.5 centimeter long. Okay, this portion is 4.5 centimeter long. And road A के बारे में बेटा, this is the information about road A. Okay, now write the length of this portion. This is 4 centimeter. Okay, ये कितना है बेटा? 4 centimeter. Then I measure the area of this portion. This is 2 centimeter long. Okay, and at last I measure the length of this portion. This is 4.5 centimeter long. Okay, इस तरीके से आप भी इसके जो मेजरमेंट का जो सेंटीमीटर में वैल्यूज आई है उसको आप भी इसके ऊपर लिख लीजिए. एंड एट लास्ट वी विल ऐड द ऑल नंबर्स. लास्ट में हम ये सारे नंबर्स को ऐड करेंगे बेटा. ओके, नाउ आई एम गोइंग टू ऐड इट. 4.5, देन 4, देन 2, एंड देन अगेन 4.5. नाउ आई एम गोइंग टू ऐड इट. अब इसको ऐड करिए. 5, 0, 0, 5, 5 and 5, 10, 10 का 0,
एंड वन इज कैरी हियर. नाउ फोर एंड वन फाइव, फाइव एंड फोर नाइन, नाइन एंड टू इलेवन, इलेवन एंड फोर फिफ्टीन. सो द लेंथ ऑफ दिस रोड इज 15 सेंटीमीटर लॉन्ग. यू कैन राइट हियर, यहां आउटसाइड पे लिख लो बेटा 15 सेंटीमीटर लॉन्ग. द लेंथ ऑफ रूट ए इज 15 सेंटीमीटर लॉन्ग. इस तरीके से आपको लिखना है. नाउ सी द लेंथ ऑफ रोड बी. Now you will see the length of road B. You will measure it by your scale. Okay? What is the way of this road? Kis tarike ka road hai beta ye? First, I am going to erase it. Have you written the number in centimeter on this line beta? May I erase it? May I erase it? Raise your hands. Okay. Now see the road B. Road B. This is the way of this road in this way. This is also in zigzag position. This is the way of road B. Now we will measure it again by scale. आप अपना scale यहां put करोगे बेटा. Okay? आप अपने बुक में इस तरीके से यहां पर सेंटीमीटर की साइड से यू विल कीप योर स्केल ऑन द लाइन एंड राइट द लेंथ इन सेंटीमीटर ऑन दिस लाइन. ओके, एरिया वाइज आप इस तरीके से इसको मेजर करते हुए और इसको कितने कितने सेंटीमीटर आ रहा है इस येलो लाइन के ऊपर लिखोगे. ओके, आई एम गोइंग टू राइट द लेंथ ऑफ दिस लाइन. The length of this portion from here to here, 5 centimeter. Okay. Now, I measure the length of this portion. This is 2.5. Okay. And then the length of this portion is 1.5 centimeter. Centimeter. And this is the portion also. Its length is 4 centimeter. Okay, now we will add the all numbers. We will add the all numbers to find the length of this road. Okay, now I'm going to add it 5, then point laga ke zero put kariye, 2.5 1.5 and 4.0. Put the sign of addition. Add this number 5 plus 5 10, 10 का जीरो carry 1, 5 plus 1 6, 6 and 2 8, 8 and 1 9, 9 and 4 9 plus 4 13. Okay, so the length of road B, the length of road B is 13 centimeter. Okay, write in your book beta. You all will fill this in your book. Have you completed? May I erase it? Erase kar de. Okay. Ma'am, main aur bachchon ko screen pe dekhna chahti hu, to usko kaise dekhenge? Yahan click karenge. आकृति, आकृति मौर्य, श्रेया सिंह, श्रेयांश, श्रेयांश यादव, आदर्श चौहान, रितेश विश्वास, जयश्री, ओके बेटा, शौर्य पांडे, हरिओम पांडे, आर यू डूइंग दिस वर्क ना? कंप्लीट इट इन योर बुक बेटा. राइट द नंबर्स ऑफ लाइन, लेंथ ऑफ लाइन. ओके, now see the length of road C. Now
we will measure the length of road C. So I am going to erase it. Road C. Okay. Now we will measure this road. The way of this road is in this way. Okay. This is the way of this road. इस तरीके का road है ये. And now we will measure the length of the different portion. अलग अलग portion का हम length लेंगे बेटा. आप भी अपने book में मेजर करेंगे. यू विल कीप द स्केल ऑन द लाइन रोड नंबर सी. स्केल स्केल नाउ अगेन यू विल मेजर इट बेटा रोड नंबर सी इन दिस वे. इस तरीके से आप मेजर करोगे और इसको फेस पे इसकी लेंथ को राइट करोगे लिखोगे. ओके okay? इस तरीके से आप अपने स्केल से इसको मेजर करिए एंड राइट द लेंथ. आई एम गोइंग टू राइट इट द लेंथ ऑफ दिस पोर्शन फ्रॉम हियर टू हियर 7 सेंटीमीटर. 7 सेंटीमीटर राइट इन योर बुक. देन द पोर्शन ऑफ दिस एरिया दिस इज 4 सेंटीमीटर. ओके एंड द लेंथ ऑफ दिस पोर्शन इज from here to there 4.5 centimeter. okay, so the total length of road C is equal to, now we will add this number. ab hum isko add kar lenge beta. 4 7 + 4 + 4.5. put the sign of addition here. now add this number 5. 7 + 4 = 11 and 11 + 4 = 15. okay, so the length of road C is equal to 15.5 centimeter. write the length of road C in your book. write down beta. write in your book the length of road C. then see the road D. may I erase it? इरेज कर दें. शो मी योर हैंड्स. ओके नाउ सी द रोड डी. ओके बेटा नाउ वी आर गोइंग टू मेजर द लेंथ ऑफ रोड डी. द पोर्शन ऑफ दिस रोड इज इन दिस वे. किस तरीके से बेटा दिस इज द पोर्शन ऑफ रोड डी. तो फर्स्ट वी विल मेजर दिस एरिया. पहले हम यहां से यहां तक मेजर करेंगे बेटा. व्हाट इज द लेंथ ऑफ दिस पोर्शन. अब इस पोर्शन का कितना लेंथ है बेटा 5 सेंटीमीटर. ओके देन वी विल मेजर दिस पोर्शन of this road. अब हम इसको मेजर करेंगे. सो द लेंथ ऑफ दिस पोर्शन इज 7 सेंटीमीटर. नाउ सी द पोर्शन ऑफ रोड डी. दिस इज 4.5 सेंटीमीटर एंड वी विल मेजर दिस पोर्शन ऑफ रोड डी. द लेंथ ऑफ दिस पोर्शन इज 4 सेंटीमीटर. ओके 4 सेंटीमीटर. नाउ वी विल एड ऑल 4 नंबर्स. अब हम इन सारे नंबर्स को एड करेंगे. आई एम गोइंग टू एड द नंबर्स हियर. 5 सेंटीमीटर देन 7 सेंटीमीटर देन 4.5 देन 4 सेंटीमीटर. Now we will put the sign of addition. Add this number 0 + 0 = 0, 0 + 5 = 5, and 5 + 0 = 5. Okay. Now
एड दिस नंबर 5 + 7 = 12, 12 + 4 = 16, and 16 + 4 = 20. So the length of road D is 20.5 centimeter long. 20.5 centimeter long. So this is the biggest length of the this portion. The length of road D is highest in compare of other routes. Okay, beta. ये सबसे लंबी इसकी जो रूट की जो लंबाई है दिस इज लॉन्गेस्ट देन अदर रूट. ओके, नाउ व्हाट इज सेइंग हियर, सी दिस स्टोरी प्रॉब्लम, आई एम गोइंग टू रीड इट, सी इन योर बुक. कैन यू ड्रॉ अ रोड शॉर्टर देन दिस. अब इसमें ये कहा गया बेटा कि क्या आप इसमें कोई छोटा रूट ड्रॉ कर सकते हैं. ओके, व्हाट इज द लेंथ ऑफ दैट रोड, और उस रोड की लेंथ कितनी होगी. तो आपको क्या करना है बेटा, नाउ ये जो स्टोरी प्रॉब्लम है हियर, ही इज सेइंग इन लास्ट दैट यू विल ड्रॉ अ स्मॉलेस्ट रोड फॉर द गिबली टू रीच द ग्रेव. ओके, अब हमें क्या करना है इसमें, इस स्टोरी प्रॉब्लम के अंदर गिबली के लिए एक शॉर्ट रूट हमें ड्रॉ करना है ताकि वो जल्दी से ग्रेन के पास पहुंच जाए. ओके, राज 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 पे योर अटेंशन. राज राज अनन्या अनन्या सिंह अनन्या तिवारी, स्विच ऑन योर कैमरा. अंश यादव अनुराग आराध्य आतिश एंड दिव्यांशु. अपने मोबाइल का कैमरा ऑन करिए बेटा. कार्तिक ऑल्सो रजनीश नाउ सी दिस अगेन, दिस इज द Now we will draw a short road for Ghibli. Okay? अब हम Ghibli के लिए सबसे short route तैयार करेंगे so that she can reach near to the grain easily. ताकि वो जल्दी से और आसानी से अपने grain तक पहुंच जाए. तो from where we will start to draw the line from this point. Okay? From this corner point. और उसके बाद कहां पे लाएंगे बेटा इसको हम join करके. एट दिस कॉर्नर, इस वाले कॉर्नर पे आप ज्वाइन करिए. ओके, फ्रॉम हियर टू देयर. नाउ यू विल ड्रॉ अ लाइन फ्रॉम दिस पॉइंट. हियर यू कैन सी द गिबली. यहां आपको गिबली दिखाई दे रही है, आप देख सकते हैं यहां पर. तो आप यहां से लेकर के और ये Here you can see the seeds of grain. यहाँ आपको grain के कुछ seeds दिखाई दे रहे हैं. तो आप क्या करोगे बेटा, यहाँ से यहाँ तक straight line with the help of scale आप draw करिए. In your book you will draw a straight line with the help of scale in your book. Okay बेटा, draw it. And this is the shortest way for Ghibli to reach near the grains. Okay, and what is the length of this line. अब हमें ये भी बताना है कि ये कितनी सेंटीमीटर लॉन्ग है. ओके, देन राइट द लेंथ ऑफ दिस लाइन.
दिस इज 11 सेंटीमीटर लॉन्ग. ओके, यू विल मेजर इट विद द हेल्प ऑफ योर स्केल. ड्रॉ दिस लाइन एंड दिस इज द शॉर्टेस्ट रूट फॉर गिबली. राइट द लेंथ ऑफ दिस रूट. इसका लेंथ भी लिखना है हमें. सो यू विल राइट हियर 11 सेंटीमीटर. तो इन दिस वे यू कैन ड्रॉ अ लाइन फॉर गिबली. इस तरीके से आप गिबली के लिए एक शॉर्ट लाइन तैयार कर सकते हैं. नाउ कम ऑन द नेक्स्ट पेज बेटा. सी पेज नंबर 53. पेज नंबर 53. हाउ लॉन्ग इज अ मीटर. नाउ वी विल सी द मीटर बेटा. ओके, दिस इज इंची टेप. व्हाट इज दिस? दिस इज इंची टेप. ओके, आपके घर में भी होगा, आपकी मम्मा यूज करती होंगी. और इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं बेटा? मीटर में लेंथ को मेजर करते हैं. ओके, मीटर में हम लेंथ को मेजर करते हैं. तो इसपे क्या दिया होता है बेटा? इसपे सेंटीमीटर दिया होता है और इंचेस दिया होता है. क्या होता है? इसकी लेंथ हमें सेंटीमीटर में और इंच में दी हुई होती है. ओके, तो सी इट अगेन. अब इसको फिर से हम देखते हैं. दिस इज द इंची टेप. इसको हम इंची टेप बोलते हैं. एंड नाउ वी विल मेजर द लेंथ ऑफ दिस मीटर. अब इसका हम मीटर में लेंथ लेंगे बेटा. 1 meter. 1 meter. M-E-T-E-R-A meter. This is the spelling of meter. Or beta centimeter. आप देखिए इधर 1 meter. इसको हम शॉर्ट में करते हैं 1 m. ओके, मीटर को हम शॉर्ट में लिखते हैं 1 m. मीटर के लिए m शो करते हैं. सो 1 meter इज इक्वल टू 100 सेंटीमीटर. हाउ मेनी सेंटीमीटर इन 1 meter? 1 meter में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो 1 meter इज इक्वल टू 100 सेंटीमीटर. जब हम 100 सेंटीमीटर पे जाएंगे तो दिस इज द लेंथ ऑफ 1 meter. वो 1 meter लेंथ हो जाएगी हमारी. ओके, सो वी विल सी इट. something आता है इंच में हमारा बेटा. This is 1 meter. The length of this line is 1 meter. इस line की length कितनी बेटा? 1 meter. Okay? 1 meter. और 1 meter में कितने सेंटीमीटर होते हैं? 100 सेंटीमीटर. 1 meter is equal to 100 सेंटीमीटर. Okay? So you can measure the length of 1 meter with this. With the help of this inchi tape. And 1 meter में ये देखिए बेटा. Now you can see it here. इस पे सेंटीमीटर में लेंथ दिया रहता है बेटा और इंच में भी दिया रहता है. कितने में दिया रहता है? इंच में भी दिया रहता है. तो कितने इंच में 1 meter होता है? 1 meter इज इक्वल टू 39.37 inch. ओके, यदि हम इंच में मेजर करेंगे 1 meter को तो दैट विल बी 39.37 inch. जब हम इतना मेजर करेंगे तो ये इसकी लेंथ होगी 1 meter. ओके, और यदि आप 100 सेंटीमीटर में इसको मेजर करते हो तो जब 100 तक जाओगे तो इट विल बी 1 meter. तो 1 meter हमारा कहलाएगा. ओके, सो आई एम गोइंग टू रीड दिस स्टोरी प्रॉब्लम. हियर यू कैन सी हाउ लॉन्ग इज अ मीटर. इन दिस स्टोरी टू चिल्ड्रन आर हियर, वन गर्ल एंड अदर इज बॉय. एंड व्हाट दे आर सेइंग हियर बेटा, लिसन टू दिस स्टोरी.
द बॉय इज सेइंग आई वॉन्ट टू मेक अ लॉन्ग कुर्ता. ही इज गोइंग नियर टू द टेलर एंड वॉन्ट टू स्टिच अ कुर्ता फॉर हिम. वो अपने लिए एक कुर्ता बनवाना चाहता है बेटा और वो टेलर के पास गया है. तो वॉट इज सेइंग, वो वहां क्या कह रहा है? वो कहता है आई वॉन्ट टू मेक अ लॉन्ग कुर्ता, कि मैं एक लॉन्ग कुर्ता बनवाना चाहता हूँ. तो देन व्हाट इज द रिप्लाई ऑफ टेलर? टेलर क्या रिप्लाई करता है बेटा? टेलर इज सेइंग टेक 2 meters क्लॉथ फॉर योर कुर्ता. तो वो बोलता है कि आप अपने कुर्ते के लिए 2 meter क्लॉथ लीजिए. ओके, सो इन हाउ मैनी मीटर वन कुर्ता विल बी मेक, कितने मीटर में एक कुर्ता बनेगा? इन 2 meter. ओके, नाउ सी द नेक्स्ट कॉलम. And how many meters for a long skirt for me? What is the girl saying? अब देखिए girl क्या कह रही है. She is saying, she is asking to the tailor. वो tailor से पूछती है. And how many meters for a long skirt for me? कि मेरा जो skirt है, what is the length of cloth for it? मैं जो skirt बनवाऊंगी उसके लिए जो cloth है उसकी length कितनी होनी चाहिए? Then what is the tailor saying? Tailor क्या कह रहा है? You need 3 meters. तो tailor is replying her that 3 meter cloth needed for a skirt. कि एक skirt के लिए 3 meter कपड़ा चाहिए. Okay? Now let us make a meter rope. चलिए अब हम एक meter rope बनाते हैं. तो how we will make the meter rope? हम meter rope कैसे बनाएंगे बेटा? Here given some instruction. आप इस instruction को read करिए. You must have seen shopkeepers measuring cloth with a meter rope. आप जब भी कभी shopkeeper पे whenever you go to the market and you will going there for purchasing cloths, you can see there that the shopkeeper will measure the cloth in meter रोड. ओके, वो किससे मेजर करता है बेटा? विद द हेल्प ऑफ मीटर रोड. मीटर रोड की हेल्प से वो कपड़े को नाप करके देता है. तो वो क्या कह रहे बेटा? यूज अ मीटर रोड एंड अ रोप. इसके लिए आप या तो एक मीटर रोप का यूज करिए या फिर मीटर रोड का यूज करिए. मेक अ नॉट एट वन एंड ऑफ द रोप. अब आप एक रस्सी लीजिए. सपोज आई टेक दिस रोप. मैंने ये एक रस्सी ली है और इसमें ये कह रहा है मेक अ नॉक एट वन एंड ऑफ द रॉप. अब आपको इस रस्सी की वन साइड पे नोट, नोट यानी गांठ. ओके, आपको इस तरीके से गांठ बना देना है, नॉट बना देना है और इसको क्या करना है? 1 meter तक इसको लेंथ को मेजर करना है. सो वी विल मेजर इट विद द हेल्प ऑफ इंची टेप फ्रॉम 1 centimeter टू 100 centimeter. अब इस तरीके से हम इसको मेजर करेंगे बेटा. दिस इज द लेंथ ऑफ 100 centimeter. ये 100 centimeter हमने यहाँ ऑलरेडी ड्रॉ कर रखा है. तो आई एम गोइंग टू मेजर दिस रॉप विद द हेल्प ऑफ दिस लाइन. और मैंने इस तरीके से मेजर कर लिया. सो दिस इज द लेंथ ऑफ 1 meter. ये कितना दिया है बेटा? दिस इज 1 meter रॉप. ये 1 meter रॉप है. ओके, नाउ वी विल मेक द नॉव ऑफ अदर साइड. अब इसकी दूसरी साइड पे भी हम क्या करेंगे? एक नोक बना देंगे. ओके, इस तरीके से हमने नॉट बना दिया यहाँ पर. अब हमारे पास ये इस रॉप की कितनी लेंथ है बेटा? दिस इज 1 meter. कितना है? 1 meter. अब क्या करना है इसमें? क्या दिया गया है? व्हाट इज द इंस्ट्रक्शन हियर? मेक अ Make 1 meter on the rope and make a knot there. Now the length between the 2 knots is 1 meter. This is your meter rope. Up, this is the length of 1 meter. The length of both knot of this rope. इस rope के ऊपर जो बेटा दोनों side में हमने ये जो knot बनाया है, गांठ बनाया है, तो ये इसके बीच की length कितनी है अब हमारे पास? 1 meter. ओके, कितनी है ये? 1 meter. नाउ क्या कह रहा है वो उसमें? इफ यू डोंट गेट अ मीटर रोड, यूज अ मेजरिंग टेप एंड मेक 100 centimeter ऑन द रॉप. यदि आपके पास इन दिस स्टोरी प्रॉब्लम
here the given according to given instruction if you have not any inch tape or meter rod then you will measure it with the help of this rope okay ab humne kya kiya beta this is the area of 1 meter this is the area of 1 meter ye 1 meter rope hai beta ab isi se hum baki cheezon ko measure kar sakte hain ki wo kitne meter long hai okay so in this way we made our meter rod with the help of this rope is rope ki help se humne kya banaya hai beta meter rod banaya hai okay now see the next page page number 54 turn your page Jayashree Abha Kashyap Yuvraj turn your page beta everything is clear to you whatever I am explaining you is it clear to you beta show me your hand Ananya Tiwari show me your hands beta everything is clear to you okay now see the next page beta turn your page number 54 guess and check what is here guess and check ab hame isme guess karna means apna anuman lagana hai and check aur usko check karna hai okay activity 1 yahan activity 1 di hui hai what is here find some things that look 1 meter long ab aapko kuch cheeze find karni hai अब आपको कुछ चीजें फाइंड करनी है जिनकी लेंथ कितनी होनी चाहिए बेटा 1 मीटर लॉन्ग सो यूज योर मीटर रोप टू फाइंड विच ऑफ दीज थिंग्स आर मोर लेस देन 1 मीटर ओके यूज योर मीटर रोप टू फाइंड विच ऑफ दीज थिंग्स आर मोर और लेस देन 1 मीटर अब आपको क्या करना है बेटा हियर इज वन एक्टिविटी वर्क यू कैन सी three columns here name of the things here you can see the name of some things in this column and more than 1 meter and the length of these items given items its length should be in it more than 1 meter or less than 1 meter yahan jo kuch cheeze di hui hai beta inki length kya ki hai inhone more than 1 meter mein measure ki hai ya less than 1 meter mein measure ki hai to aapko ye batana hai yahan pe okay to aapko karna kya hai what will you do here length of table suppose length of table aur yahan pe jo two columns hai more than 1 meter ya less than 1 meter ek table ki length kitni ho sakti hai less means kya hota hai beta कम और मोर मींस क्या होता है अधिक तो एक टेबल की लेंथ यदि मोर देन है 1 मीटर से तो आप इस वाले कॉलम में टिक करोगे जो जो आइटम्स पूछे गए हैं एंड इफ द लेंथ ऑफ दैट गिवन आइटम इज लेस देन 1 मीटर और यदि दी हुई चीजों की लेंथ 1 मीटर से कम है तो आप इस वाले कॉलम में टिक करोगे ओके सो इट इज एक्टिविटी वर्क एंड यू विल मेजर इट एट योर होम ओके आप इसको अपने घर पे जो भी इसमें गिवन चीजें जो भी गिवन आइटम्स है लाइक लेंथ ऑफ टेबल आपके घर में जो भी टेबल है तो उसकी लेंथ को मेजर करोगे ओके लेंथ को हम कैसे मेजर करेंगे बेटा दिस इज द लेंथ ऑफ टेबल एंड दिस इज द ब्रेथ ऑफ टेबल ये क्या होता है बेटा लेंथ होता है LENGTH इसको हम L से शो करते हैं ओके एंड दिस इज द ब्रेथ BREADTH इसको हम B से शो करते हैं ओके तो लेंथ पूछा गया है मीन्स आपको उसकी लंबाई मेजर करनी है ओके तो आपके घर पे जो भी टेबल है यू विल मेजर द लेंथ ऑफ दैट टेबल एंड टिक द कॉलम ऑफ लेस और इन कॉलम मोर देन ओके तो आपको ये देख के करना है कि उसकी लंबाई कितनी है मोर देन 1 मीटर है या लेस देन 1 मीटर नाउ सी द सेकंड विड्थ ऑफ टेबल अब इसमें क्या करना है विड्थ ऑफ टेबल मींस ब्रेथ इसको हम विड्थ भी बोलते हैं बेटा ओके ब्रेथ को हम विड्थ भी बोलते हैं ओके WEADTH ओके
सॉरी डब्ल्यू आई डी टी एच, डब्ल्यू आई डी टी एच इसको हम ब्रेथ भी बोलते हैं। तो आपको इसकी ब्रेथ को भी मेजर करना है, टेबल की ब्रेथ को भी मेजर करना है और फिर देखना है कि इन विच कॉलम यू विल टिक, मोर देन वन मीटर और लेस देन वन मीटर आपको मेजर करके उसमें टिक करना है। देन द थर्ड आइटम इज विथ ऑफ डोर, आपको आपके घर में जो भी डोर लगा हुआ है, जो भी दरवाजा है, तो उसकी ब्रेथ को आपको मेजर करना है और उसकी भी आपको ये चेक करना है कि वो मोर देन वन मीटर है या लेस देन वन मीटर है, देन यू विल टिक इन दैट कॉलम। ओके, देन सी द थर्ड फोर्थ आइटम लेंथ ऑफ डोर, और आपको डोर की लेंथ को भी मेजर करना है, मींस डोर की लंबाई को भी मेजर करना है और आपको टिक करना है कि वो मोर देन वन मीटर है या लेस देन वन मीटर है। ओके, यू विल डू इट बाय योरसेल्फ, आपको ये खुद करना है। ओके, नाउ सी द एक्टिविटी नंबर टू, नाउ यू सी द एक्टिविटी नंबर टू, सम क्लास थर्ड चिल्ड्रन हैव मार्क्ड अ वन मीटर हाइट ऑन द वॉल ऑफ देयर क्लास। अब इसमें क्या कहा जा रहा है बेटा, हियर इन क्लासरूम योर टीचर इज टेकिंग योर हाइट विद द हेल्प ऑफ मीटर रॉड और विद द हेल्प ऑफ सेंटीमीटर। ओके, आपकी टीचर आपकी क्लास में आपकी हाइट को मेजर करती है और वो मेजर करती हैं तो आपकी हाइट को सेंटीमीटर में वो लेती हैं। आपकी क्लास में होता है ना ऐसा एक्टिविटी वर्क, टेल मी। मैम हेलो स्टूडेंट, यस मैम, यस मैम, यस मैम, आपकी क्लास मैम एक बार फिर सुना दीजिए। क्या कह रहे बेटा, व्हाट आर यू सेइंग मैम, फिर से बता दीजिए, फिर से बता दे। ओके, आई एम गोइंग टू टेल इट अगेन, मैं फिर से बता रही हूँ, मैम फिर से बता दीजिए। ओके, नॉट क्लियर बेटा, आपको करना क्या है, नॉट क्लियर एक्टिविटी। नाउ लिसन टू मी केयरफुली, आप जब तक योर वॉइस इज नॉट क्लियर, ओके म्यूट कर, ओके आई एम गोइंग टू म्यूट यू हेलो स्टूडेंट, हेलो बेटा, योर क्लास इज गोइंग टू बी ओवर। ओके, क्लास ओवर होने वाली, तो